हेलो गाइस, कैसे आप सभी लोग। वेलकम बैक टू अनदर गेम पे वीडियो। तो गाइस आज हम खेलने जा रहे हैं बैटल्स ऑफ वॉरशिप्स। देख लो ये क्या गया, तो देख लो। तो अपन सीधा करते हैं बैटल। तो सबसे पहले अपन करेंगे मंदिर का घोषणा। ओके 1 2 3 स्टार्ट। ओके 1 मैं स्टार्ट ही हो गया, मैं क्या कर रहा हूँ भाई। चलो तो फिर स्टार्ट। तो देख लीजिए। ओए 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 भिड़ेगा साले फुजनेट। भाई फुल स्पीड बता रही है अपनी गाड़ी। अब भिड़ेगा क्या इसके अंदर? जाने दे। हाँ जा, थुक दे। हाँ यार, ओ मोड़ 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 ना। इसे बोल रहा है मोड़ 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 मोड़। चलो दे पटक दे इसको। 4 6 हो जाए तो मजा। भैया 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 हो गया। अरे होना, अरे होना भैया। ओ भाई भाई अच्छा। ओए पापा कहाँ से आ रही है भाई? क्या आ रही है? अब यहाँ से थोड़ा भाई जल्दी भाग लो भाई जल्दी। ओए ओए क्या बचाए भाई। ओपी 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 उधर लड़ी हो रही तो उधर जा रहे हैं। अच्छी है, मेरे को कुछ कर ही नहीं रही। 38 किसी की मैं। ओ टुक गई भाई, टुक गई 100% श्योर में टुक गई। ओ नो नो ओबे ओए बनानी है, पता नहीं क्या नाम है, पैसे गई। तो ओ भाई मैंने बोला था बनाने का। अबे सारा पता ही नहीं चला। ओ नो ओ नो ओ भाई ओ माय गॉड। ओके यार तो कौन नीचे कहीं। रोक ले। ओ भाई गॉड ठुक्का बच गया भाग दीवार के अंदर। रोक ले। क्या हो गया? पे चलिए ना, अरे आना। पे गोली नहीं आ रही, गोली नहीं आ रही काली की।
भाई बहुत पीछे हूँ। ओ ब्रो मर जाएगा, साउथ कोरिया है मेरे पास। ले अच्छा निकल। तो गया। इसको लगाना पड़ेगा। इसको मारना पड़ेगा बहुत जल्दी। सारे इतने से सारे बंदे आ रहे हैं। चल निकल, चल निकल। थोड़ा सा बच्चा, थोड़ा सा। चलो एक गया, दो गए मेरे। भाई ले लो ले लो भाई। अरे तो यहाँ और कोई है? दो मिनट से भिड़ना चाहता। तो आज के लिए इतना ही। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगेगा। तो बाय।